उज्जैन में महाकाल मंदिर के पास बनी बेगमबाग कॉलोनी के 230 से ज्यादा मकानों को ध्वस्त करने की कार्रवाई की गई। प्रशासन और पुलिस की देखरेख में यहां के धर्म स्थल तकिया मस्जिद को भी तोड़ दिया गया। हालांकि इस दौरान हल्का विरोध भी देखने को मिला। बताया जा रहा है कि कुछ लोगों ने यहां पथराव करने का प्रयास किया था, लेकिन पुलिस बल ने तत्काल ही हालात पर काबू पा लिया और ये कार्रवाई चलती रही। दरअसल महाकाल मंदिर क्षेत्र के विस्तारीकरण और सौंदर्यीकरण की राह में आड़े आ रहे बेगमबाग कॉलोनी की बेशकीमती जमीन मिलने की बड़ी अड़चन अब दूर हो गई। दरअसल इस कॉलोनी में कुल 257 मकानों पर कार्रवाई की जानी है। इनमें से कुछ मकानों का मामला अभी कोर्ट में विचाराधीन है। मामले में मकान मालिकों को शासन के नियमानुसार मुआवजा भी मिल चुका है।